हेलो दोस्तों, आज मैं आपको चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट के बारे में बताने जा रहा हूँ जो सिप्ला कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है। इस टैबलेट का प्रयोग सर्दी, जुकाम, बुखार आदि की समस्या के लिए किया जाता है। किसी भी दवा का प्रयोग बिना डॉक्टरी सलाह के न करें। ये वीडियो केवल जानकारी पर्पज से बनाया गया है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमें फॉलो करें, कमेंट करें। धन्यवाद।